يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ رب العالمین نے ہم پر اور ہم سے پہلی امتوں پر جو روزے فرض کیے ان کا مقصد اور نتیجہ تقویٰ کو قرار دیا۔ تقویٰ کا مطلب ہے ڈرنا، بچنا، اپنے آپ کو گناہوں سے بچا کر، نافرمانیوں سے بچا کر آگے بڑھنا۔ اللہ رب العالمین نے جتنی بھی نیکیاں یا اعمال کتاب اللہ کے اندر بیان فرمائے ہیں ان میں تقویٰ کو ان اعمال کی قبولیت کی بیس قرار دیا ہے، بنیاد قرار دیا، حتیٰ کہ اللہ کی راہ میں لڑنے والا مجاہد جب رب کی راہ میں نکلتا ہے تو وہاں پر بھی اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا کہ تم اللہ کا ڈر اور تقویٰ اختیار کرنا۔ اسی طرح سورہ البقرہ میں فرمایا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، تم اس آگ سے ڈرو جس کے اندر پتھر اور انسان جلیں گے۔ وہاں بھی اللہ تعالی نے ڈرنے کا حکم دیا۔ وَاتَّقُوا يَوْمَ لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا، اس دن سے ڈرو جس دن کوئی جان کسی کے کام نہیں آوے گی۔ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ، فرمایا نہ تیرے باپ، نہ بیٹا، نہ بھائی، نہ بہن، نہ بیوی، کوئی کام نہیں آئے گا۔ اس دن سے ڈرو اور اللہ کا ڈر اور تقویٰ اختیار کرو۔ تقویٰ سے مراد کوئی شخص اگر جھاڑیوں سے گزر رہا ہے تو وہ اپنے لباس کو ان کانٹوں سے کس طرح سمیٹ کر بچا کر آگے نکلتا ہے، اسی طرح دنیا کی زندگی میں گناہوں سے، نافرمانیوں سے، بغاوتوں سے بچ کر نکلنا، یہ تقویٰ کہلاتا ہے۔ گناہ آ گیا نظر کے سامنے، نظر کو ہٹا لو، تمہارا ہاتھ گناہ کرنے کی طرف چلے، چوری کے لیے، ڈکیتی کے لیے، غلط بٹن دبانے کے لیے، سو آن سو فور، روک لو۔ تمہارے قدم غلط راہ پر چلیں، روک لو۔ یہ تقویٰ کا مفہوم ہے اور یہی تقویٰ کی بنیاد ہے۔ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، تم پر، تم سے پہلی قوموں پر روزے فرض کیے گئے تاکہ تم پرہیزگار، متقی، اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ۔ ایام معدودات، بہت تھوڑے دن ہیں، بہت قلیل، معدود دن، دیکھیں 20 دن گزر گئے، آخری عشرہ بھی گزرنے کے قریب، آج بھی وقت ہے، ابھی بھی
वो बहारें मौजूद हैं कि हम अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा कर अपने गुनाहों की सही तौबा कर लें, मुकम्मल सरेंडर कर दें अल्लाह के सामने। आज भी वक्त है। फरमाया वसीकल्लज़ीन तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा, तुम लोग अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, बढ़ो गौल के गौल अल्लाह की जन्नतों की तरफ। जन्नतें किन के लिए हैं? वो लोग जो अल्लाह का खौफ इख्तियार करते हैं, जिनमें अल्लाह का डर है, जो जुल्म पत्थर दिली संग दिली ये उनके दिल में नहीं होती, उनके दिल में नरमी हो, उनके दिल में इंसानियत के लिए लोगों के लिए खैर का पहलू हो, वो लोग मुत्तकी हैं। सहाबा के नाम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन का तकवा, उसके क्या कहने के मदीना मुनव्वरा के अंदर अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हो और उनके साथी सहाबा, शराब का दौर चल रहा है, अभी शराब हराम नहीं थी, शराब पी जा रही है, मटके पड़े हैं, एक एलची रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लेकर आते हैं, ऐलान हुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नुमाइंदा बन के आया हूं, अल्लाह अहकामुल हाकिमीन ने शराब को हराम करार दे दिया, इन्नमल खम्र वल मैसिर वल अंसाब वल अज़लाम रिज्सुम मिन अमल शैतान फजतनिबूहु लअल्लकुम तुफ्लिहून। शराब जुआ पांसे ये सब अल्लाह ने हराम करार दे दिया। सहाबी बयान करते हैं जिनके हाथों में शराब के जाम थे, जहां थे वहीं जमीन पर गिरा दिया, जहां थे वहीं जमीन पर गिरा दिया, यह भी नहीं सोचा कि जो ग्लास में मौजूद है वही पी लूं। साहबी कहते हैं हमने देखा कि इस ऐलान के बाद लोगों के घरों में मटकों के अंदर शराब, क्योंकि वो पीते थे हराम नहीं थी, मटकों के अंदर शराब लोगों ने बाहर लाकर उनको तोड़ा, हत्ता के मदीना की गलियों के अंदर शराब को बहा दिया गया। उस दिन के बाद किसी शख्स ने सोचा भी नहीं कि वो शराब बनाए या इसको पिए, क्योंकि अल्लाह ने हराम करार दे दी। इसी तरह जब पर्दे के अहकामात नाजिल हुए तो कुर्बान जाएं मुहाजिर और अंसार खवातीन पर, उम्महातुल मोमिनीन सहाबियात पर, कि यूं हुक्म नाजिल हुआ या युहन नबी, ए नबी आप कह दीजिए, कुल्ली अजवाजी का अपनी बीवियों से, वबनाती का अपनी बेटियों से, वनिसाइल मुमिनीना मोमिनों की औरतों से, युदनीना अलैहिन मिन जलाबी बिहिन के वो बड़ी बड़ी चादरें बुरके अपने जिस्मों पर ओढ़ लें, जालिका अयु औरफना फला यु उदैन, ये उनका तारुफ होगा कि ये नेक जादियां हैं, खानदानी औरतें हैं, लोग इन्हें ईजा नहीं देंगे, तकलीफ नहीं देंगे। हुक्म आया, रात का वक्त है। अब मेरे भाइयों हमारी तरह का माहौल नहीं था कि हमारी अलमारियों में हमारी खवातीन की एक चादर नहीं, कितनी चादरें, कितने बुरके हैं, कितने लिबास हैं। अंसार की खवातीन में से अक्सरियत वो थीं जो मस्जिद में आने के लिए भी अपनी बहन से चादर उधार लेकर मस्जिद में आती, कुछ ऐसी खवातीन भी थीं कि एक बड़ी चादर के अंदर दो औरतें लिपट के आ रही हैं। उन्होंने देखा हुक्म आ गया, अब गुजारा कोई नहीं, उन्होंने अपने घर में वो चादरें जो बिस्तर के लिए इस्तेमाल होती हैं उन चादरों के अंदर सुराख किए देखने के लिए, और वो अपने सरों के ऊपर डालकर मस्जिद में आई। और मेरे भाइयों इस तरह अल्लाह का हुक्म तकवा के साथ फिल फौर मान लिया। और हमारे यहां सारी सहूलतें, सारी नेमतें, सब कुछ मौजूद होने के बावजूद हम अमल करने को तैयार नहीं। क्या हमने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज नहीं देखी?
कि तकवे का वो मेयार है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबी कहते हैं मैंने अपनी आंखों से देखा बारिश जारी है, छत मस्जिद नबवी का टपक रहा है, कोई लेंटर नहीं, कोई ऊपर गारा नहीं, खजूरों के तने पड़े हैं धूप रोकने के लिए। बारिश आई, पानी टपका, जहां इमाम कायनात सैयदुल मुरसलीन सजदा फरमाते हैं वहां पर गारा बन गया। कहते हैं मैंने देखा इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी मुबारक कीचड़ से भरी हुई थी। हमारे यहां तो मेरे भाइयों निजाम ही अलग है, इतनी नेमतें इतनी फरावानियां अल्लाह ने दी, इसके बावजूद हम इबादत को तैयार नहीं, इसके बावजूद हज और उमरे पर जाकर कई लोग हमने ऐसे देखे सारा उमरा सारा हज मेरे भाइयों नाशुक्री करते रहते हैं, ये हो गया वो हो गया, हालांकि वो तो सबर का मौका है। रमादान सबर का मौका है, मस्जिद में आना सबर का मौका है, इतनी फरावानियों के बावजूद, इतनी फरावानियों के बावजूद। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके तकवे का वो मायार कि उम्मे सुलैम अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हों की वालिदा, हजरत अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह अन्हों की जौजा, हजरत अनस कहते हैं मैंने 10 साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गुजारे, आप अक्सर दोपहर के वक्त मेरे घर तशरीफ लाया करते, हमारे घर में एक बिस्तर था जिसके अंदर हमने खजूर की छाल भरी हुई थी और वो बिस्तर चमड़े का बना हुआ था, चमड़ा ठंडा होता है, उसको रंग के वो बिस्तर बनाया, गद्दा बनाया गया था। कहते हैं अल्लाह के पैगंबर शदीद गर्मी का मौसम मेरे घर तशरीफ लाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बिस्तर के ऊपर कैलूला फरमाया, दोपहर के वक्त आराम किया, कहा अनस आओ। आप वहां लेटे, जब अजान हुई असर की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर नमाज के लिए चले गए। उम्मे सुलैम रजी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करती हैं, कहती हैं मैं जब गई तो मैंने देखा कि उस चमड़े के बिस्तर पर इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीना इकट्ठा हुआ। मैं अरे बंदे को गर्मी में पंखा ना हो एसी ना हो पसीना तो आता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक पसीना उस चमड़े के ऊपर जमा है। फरमाया मैंने उस पसीने को जमा कर लिया और हम उस पसीने को अपनी खुशबुओं में मिलाते और वो दुनिया की बेहतरीन खुशबू बन जाती। ये बिल्कुल सही हदीस है। वजह क्या है, मकसद बयान करने का कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैलूला फरमाया और पसीने से शराबूर है। मेरे भाइयों तकवे का मेयार तो देखें। हजरत उमर कहते हैं मैं अल्लाह के नबी के हुजरे में गया, मैंने अपनी आंख दौड़ाई तो मुझे पूरे हुजरे में एक खजूर के छाज का बिस्तर मिला, एक मटका मिला, चंद तलवारें मिली, वहां कोई दुनिया की चीज नहीं थी। हमारा तो बेडरूम, उसकी ऑर्नामेंट्स, उसके मेरे भाइयों सारे निजाम वो नहीं पूरे होते। ठीक है अल्लाह की नेमतें अल्लाह ने हमें दी, लेकिन आप देखें तो सही कि इतनी नेमतों के बावजूद हमारे आमाल क्या हैं, हमारे अंदर तकवे का मायार कितना। कहा मैंने सारा देखा मुझे कुछ नजर नहीं आया। हजरत उमर रोना शुरू हो गए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा या रसूलुल्लाह आप अल्लाह के सच्चे नबी, कैसरो किसरा दुनिया की नेमतों और फरावानियों में और आप इतनी सादगी के अंदर। कहा उमर मेरे रब ने मुझे स्याह और सफेद दिया, सुर्ख और सफेद दिया, मुझे ये इख्तियार दिया गया कि मैं दुनिया के जितने अमवाल चाहूं इख्तियार कर लूं, पर मैंने दुनिया की जिंदगी पर आखिरत को तरजीह दी। यह है तकवा, यह है तकवा। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो जब बीमार हुए, 2.25 साल खलीफतुल मुस्लिमीन रहे, सारा माल अल्लाह की राह में खैरात किया। आपके वालिद जो थे ना अबू कहाफा, वो मक्का में मुसलमान नहीं हुए थे, हिजरत हुई जिस दिन मक्का फतह हुआ है उस दिन मुसलमान हुए। तो हजरत अबू बकर अमीर कबीर आदमी थे,
सारा सोना, सारे अमवाल, सब कुछ रसूलुल्लाह के हाथों पर ला के रख दिया, सब कुछ अल्लाह के नबी के सामने रख दिया। वालिद एक दफा गुस्से में आ गए, कहा सारा ही माल दे दोगे मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारा माल अल्लाह के दीन के लिए। तो मेरे भाइयों, मटके के अंदर ना कुछ पत्थर वगैरह वो लोग रखते थे, तो उनको, वो नाबीना थे, उनको कहा ये देखे माल, यानी बाप के खौफ से उनको बताया कि देखें ये माल मैंने रखा हुआ है, परेशान ना हो। फिर वो तो मुसलमान जब हुए, उन्होंने तब्दीली की। हजरत अबू बकर की वफात का जब वक्त आता है, तो लोगों ने कहा अमीरुल मोमिनीन के लिए, खलीफतुल मुस्लिमीन के लिए कफन लेकर आओ नए कपड़े का। फरमाया ना, मेरे लिए नए कपड़े का कफन मत लाना, नए कपड़े पर ज्यादा हक जिंदा लोगों का है, मैं मर जाऊंगा, मुझे ये पुराना मेरा कपड़ा पड़ा है इसी में दफन दे, इसी में मुझे कफन दे देना, ये मयार। कि हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन जब खलीफा बनते हैं, तो मेरे भाइयों किसरा के नुमाइंदे, यानी दुनिया की सुपर ताकत के नुमाइंदे तीन लोग मदीना में ढूंढते फिर रहे हैं, अमीरुल मोमिनीन तुम्हारा खलीफा किधर है? मस्जिद नबी तक पहुंचे, नमाज हो चुकी थी, लोगों ने कहा जी अमीरुल मोमिनीन यहीं कहीं गलियों में लोगों की खिदमत गुजारी पर मसरूफ होंगे। कहते हैं चलो, वो उनके साथ गए, नुमाइंदे एक दुनिया की सुपर पावर के मिलने के लिए आए हैं उमर इब्नुल खत्ताब को रजी अल्लाह अन। वो साहबी कहते हैं हम गए तो मैंने देखा हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो एक दरख्त के साए तले ईंट अपने सर के नीचे रख के कैलूला फरमा रहे हैं। खलीफतुल मुस्लिमीन, अमीरुल मोमिनीन, उन लोगों ने जब देखा तो वो लोग हैरान रह गए, वो लोग हैरान रह गए। और मेरे भाइयों, जिस दिन खत्ताब का बेटा उमर मस्जिद अक्सा की चाबी लेने के लिए जाते हैं, क्योंकि ईसाइयों ने और यहूदियों ने यह शर्त रखी थी, खालिद इब्नुल वलीद, बड़े बड़े सहाबा ने सारा फतह किया, कहा जरूर हम सरेंडर करेंगे, पर अपने अमीर को बुलाओ। हजरत उमर चलते हैं मदीना से, साथ एक सहाबी हैं जो आपके नौकर खादिम थे। जब सफर शुरू हुआ ना, वो खादिम खुद बयान करते हैं, कहते हैं मुझे कहते हैं देख सफर हमारा लंबा है, जितना वक्त मैं घोड़े पर बैठूंगा इतना वक्त तू बैठेगा। कहा अमीरुल मोमिनीन मैं आपका खादिम हूं, आप बैठें। कहा नहीं, जितना तेरा उतना मेरा, मैं अल्लाह के सामने जाके जवाब नहीं दे सकता। कहते हैं कि जब बैतुल मक़दिस आज जो यहूदियों के पंजे में है और लोग बात करने को तैयार नहीं, हमारी मईशत को इतना बर्बाद कर दिया गया कि हम मुंह खोलने को तैयार नहीं, वहां माओं को, बेटियों को, बहनों को, इज्जतों को ताराज वो करते हैं, कत्लेआम करते हैं, जख्मी करते हैं। 3 साल के बच्चे को उनके शूटर ने, मेरे भाइयों, गोली मार के जख्मी किया। ये दुनिया की कौन सी सिविलाइजेशन है? ना अक़वामे मुत्तहिदा बोलती है, ना दुनिया का कोई निजाम, ना कोई तंजीम बोलती है। वो यरूशलम जब मुसलमानों ने फतह किया और मस्जिद अक्सा की फतह के वक्त मेरे भाइयों कोई खून नहीं बहा, मुहासरा हुआ, उन्होंने हथियार डाले, शर्त रखी, अपने अमीर को बुलाओ। अच्छा, जब पहुंचे हैं यरूशलम का शहर, जिस वक्त पहुंचे हैं खालिद इब्नुल वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हो, दीगर सहाबा, उन ईसाइयों के बड़े बड़े पादरी, उनके शहर के बड़े बड़े लोग, वो इस्तकबाल के लिए खड़े हैं, अमीरुल मोमिनीन आ रहे हैं। और मजे की बात ये थी, मुअर्रिखीन ने लिखा कि उस वक्त बारी नौकर की थी ऊंट पर बैठने की। उस वक्त बारी किसकी थी? उस खादिम की थी, ऊंट या घोड़े पर बैठने की। हजरत उमर ने मुहार पकड़ी हुई है, गए
जाकर हजरत खालिद, वो तो सारे रिश्तेदार जानते थे अमीरुल मोमिनीन अमीरुल मोमिनीन, और हजरत उमर का वो जुब्बा जिसका जिक्र तौरात और इंजील के अंदर है। मेरे भाइयों, वो इन सहाबा की खसलतें जो अल्लाह ने पहली किताबों के अंदर बयान की हैं, वही जुब्बा जिस पर 17 से 20 पेवंद लगे हुए थे, ये खलीफतुल मुस्लिमीन आ रहे हैं जो दुनिया को ताराज कर रहे थे। पकड़ी भी महार गए, उन्होंने पूछा जी हाँ जी ये आपके अमीर हैं, उन्होंने कहा ये हमारे अमीर हैं उमर इब्न खत्ताब। वहां ईसाइयों का एक पादरी था, बहुत बड़ा आलिम था, इंजील का बहुत बड़ा आलिम था, वो वहां पर बोला ऊंची आवाज से, इब्ने कसीर लिखते हैं वो बोला, उसने कहा अल्लाह की कसम ये वही सिफते हैं आखिरी नबी के साथियों की जो मैंने इंजील में पढ़ी। यह है तकवा, क्योंकि दुनिया दुनिया के मकासिद उनके जहनों में नहीं थे। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने जन्नत किन के लिए बनाई? तिलकल जन्नत इल्लती नूरिसु मिन इबादिना मन काना तकिया। अल्लाह ने जन्नत का वारिस अपने उन बंदों को बनाया है जो अल्लाह से डरने वाले हैं, जो मुत्तकी हैं, जो परहेजगार हैं, जो रब की इताअत और फरमाबरदारी करने वाले। या अय्युहल लदीना आमनु तक्कुल्लाह वदरू मा बकिया मिनर रिबा। ऐ ईमान वालो, अल्लाह का खौफ इख्तियार करो, सूद से बच जाओ। या अय्युहल लदीना आमनु तक्कुल्लाह वकूलू कौलन सदीदा। ऐ ईमान वालो, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, सीधी सच्ची खरी बात करो। वतज़व्वदू फइन्न खैरज़्ज़ादित तक्वा। तुम्हारी सबसे बेहतरीन ज़ादे राह अल्लाह का तकवा है। वत्तकूनी या उलिल अलबाब। ए अकल वालो, फहम वालो, सोच वालो, अल्लाह का खौफ इख्तियार करो। अल्लाह बार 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 तकवा का हुक्म देता है। और मेरे भाइयों, सूरह तलाक, सूरह तलाक में क्योंकि औरत को तलाक होती है, घर उजड़ते हैं, घर टूटते हैं, सारे मसाइल का जिक्र है। अल्लाह ने फिर उन खवातीन को बिलखसूस और हम सब के लिए बिलउमूम ये आयत नाजल फरमाई, फरमाया मैं यत्तकिल्लाह यजअल्लहु मखराजा। जो तुम में से अल्लाह का खौफ इख्तियार करेगा, अल्लाह उसके लिए रास्ते निकालेगा। रास्ते किसके लिए निकलते हैं? जो मुत्तकी है। वयरज़ुकहु मिन हैथु ला यहतसिब। और अल्लाह तुम्हें वहां से रिस्क देगा जिसका तुम गुमान भी नहीं कर सकते। ये किसको मिलता है? मुत्तकी को, परहेजगार को। अल्लाहु अकबर कबीरा। और मेरे भाइयों, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब इस्लाम गालिब आया, जब हजरत उमर का दौर आया, तो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने एक बार पेट भर के खाना खाया, अच्छे रुमाल के साथ अपने हाथ साफ किए, पेट भर के खाना खाया, ज़ारो कतार रोना शुरू हो गए। सही बुखारी में हदीस है। लोगों ने पूछा क्या हुआ? कहा मैं वो अबू हुरैरा हूं कि 7-7 दिन मुझे खाने को नहीं मिलता था, मैं गशी में आ जाता, लोग मेरी गर्दन पर पांव रख के दबाते कि इसे मिर्गी का दौरा पड़ गया, कोई इलाज होगा उस वक्त इसका सांस बहाल हो। कहते हैं मुझे मिर्गी नहीं होती थी, मैं तो भूख की वजह से बेहोशी में होता था, आज मेरे अल्लाह ने हमें इतना अता कर दिया कि मैंने पेट भर के खाना खाया है, अच्छा लिबास पहना है, मैं एक रुमाल के साथ अपना चेहरा साफ कर रहा हूं। हम मेरे भाइयों, कितने अल्लाह की नेमतें, कितने अमवाल, कितने खाने हम इस्तेमाल करते हैं रोजाना, लेकिन हमारे अंदर कोई शुक्र का जज्बा, कोई अपने बाप दादा को ही देख लो 40-50 साल पहले उनकी क्या हालतें थी, कि बंदे के अंदर एहसास पैदा हो जाए किसी गरीब का, किसी मिस्कीन का, किसी भूखे का। क्योंकि खौफ तो पैदा होगा, जब खौफ होगा तो वो अल्लाह की रजा के लिए। कहा आज, फिर अगली बात हजरत अबू हुरैरा ने की, कहा आज अल्लाह ने हमें फरावानियां दे दी, आज अमवाल की कसरत आ गई,
आज हमें सब कुछ मेरे रब ने अता कर दिया, मुझे ये खौफ है कि कहीं अल्लाह ने उन कुर्बानियों की जजा हमें दुनिया में तो नहीं दे दी, कहीं वो कुर्बानियों की जजा हमें सारी दुनिया में तो नहीं मिल गई। सिर्फ इन फरावानियों को देखकर अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु ये फरमाते थे, और हम तो फरावानियों में पैदा हुए। कितना खाना हम जाया करते हैं, कितना रिस्क हमारे होटलों के अंदर, मैरिज हॉल्स के अंदर जाया होता है, कितना रिस्क हमारी अशराफिया बर्बाद करती है, कितनी गंदम हमारी नाअहली की वजह से लाखों टन गंदम मेरे भाइयों फफूंदी के ढेर बन गई, लेकिन उनको संभाला नहीं किसी ने। अरबों रुपए के बजट आते हैं, उस गंदम को स्टोर करने के ऊपर खर्च करने के लिए नहीं लगाते, खा जाते हैं जालिम। क्या अल्लाह इनसे नहीं पूछेगा? अल्लाह की कसम, दुनिया में इनका काउंटडाउन शुरू होता है, कब्र से निजाम शुरू होता है। अल्लाह का खौफ और तकवा जब तक नहीं होता उस वक्त तक कुछ भी सीधा होने वाला नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको तकवा, परहेजगारी, अल्लाह का डर और खौफ इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। यही रमजान का मकसूद है, यही रमजान का मकसूद है, और अल्लाह सुबहानहु व तआला हमें सादगी इख्तियार करने की तौफीक दे। व आखिर दुआना अन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد। मोहतरम भाइयों बहनों, रमजान और इन्फाक फी सबीलिल्लाह का बहुत गहरा ताल्लुक है। अल्लाह की राह में माल खर्च करने वाले, सबसे पहले जान की कुर्बानी का जिक्र नहीं आया बल्कि माल की कुर्बानी का जिक्र आया। जहां भी मेरे रब ने हुक्म दिया तो क्या फरमाया, जाहिदू बी अमवालिकुम, जिहाद करो अपने मालों के साथ, व अनफुसिकुम फी सबीलिल्लाह, और अपनी जानों के साथ। तो इन्फाक फी सबीलिल्लाह ये रमादान के अंदर लाजिम व मलजूम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ईमान वालों का जहां जिक्र किया, फरमाया अल्लज़ीन युमिनून बिल गैब, ये गैब पर ईमान रखते हैं। हमने अल्लाह को देखा है, अल्लाह के नबी को देखा है, ईमान है ना कि हमारा अल्लाह सच्चा, अल्लाह के नबी सच्चे, अल्लाह की किताबें सच्ची, ये ईमान है। फरमाया ये वो लोग हैं अल्लज़ीन युमिनून बिल गैब, जो गैब पर ईमान रखते हैं, और फिर क्या करते हैं, वयुकीमूना सला, नमाज अदा करते हैं, वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, और जो रिज्क अल्लाह ने इन्हें अता किया है उसमें से खर्च करते हैं। अल्लाहु अकबर। और अल्लाह ने इबादत करने वाले वो लोग जो अपने पहलू बिस्तरों से अलग रखते हैं, तहज्जुद नमाज के लिए उठना, अलार्म लगाना, फजर का इंतजार, तताजाफा जुनूबहुम अनिल मवाजिअ यदउना रब्बहुम खौफन व तमअ, वो खौफ और तमा के साथ, खौफ और लालच के साथ अपने रब को पुकारते हैं, व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, और अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। फिर अल्लाह ने खर्च करने का जिक्र किया। मेरे भाइयों, जब गज़वा तबूक हुआ है ना,
یہ مسلمانوں کی سب سے بڑی آزمائش تھی. کیا آزمائش؟ کہ سارے سال کا پھل کھجور پکی ہوئی. میں نے مدینہ کے باغات دیکھے ہیں، یقین کریں کہ اتنا اتنا بڑا باغ ہے، ایک ایک باغ میں 2-2 ملین درخت ہے، 20-20 لاکھ درخت، اور اس کے اندر گاڑیاں چلتی ہیں. دنیا کے کھجوروں کے بڑے باغات مدینہ کے قرب و جوار میں، بہت بڑا بزنس ہے. آج بھی سب سے زیادہ ایک ہی مقام پر کھجور پیدا کرنے والی جگہ مدینہ منورہ ہے. اسی لیے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس وادی کے اندر یعنی ان پہاڑوں کے درمیان جو عجوہ ہے وہ عجوۃ المدینہ ہے، اور جو اس کے ساتھ دانے کھائے گا اس کو اللہ جادو اور باقی چیزیں اور زہریلے جانور سے محفوظ رکھے گا. کھجوریں پکی ہوئی، حکم آ گیا، سورہ توبہ نازل ہو گئی، انفرو، نکلو اللہ کی راہ میں، خفافا وثقالا، ہلکے ہو یا بھاری ہو، امیر ہو یا غریب ہو، نکلو. جاہدو بی اموالکم وانفسکم، آج وقت ہے کہ تم مال اور جان دونوں کے ساتھ جہاد کرو. اچھا، سب کو نکلنے کا حکم آ گیا. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے امیر تاجر تھے، ان کا اونٹوں کا قافلہ شام سے پورے سال کا سامان تجارت لے کر آیا، جس پر انہوں نے پورے سال کا گزارا معاملہ چلانا تھا. جب انہوں نے یہ آیات سنی تو ان آیات کے سننے کے بعد سارا قافلہ اس کا رخ اپنے گھر کی طرف نہیں موڑا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں آگے پکڑا دیا. کہا جی یہ سارا قافلہ کھڑا ہے، آپ اللہ کی راہ میں قبول فرما لیں. اور میرے بھائیوں، ایمے تو نہیں، اللہ تعالیٰ نے حکم نازل کیا تھا کہ یہ وہ 10 بندے ہیں، آپ نام لے کر ان کو دنیا میں جنت کی بشارت دیں. ایسے زبردست دن، ایسے پرہیزگار دن کہ اللہ نے دنیا میں جنتوں کی بشارتیں دی. سارا قافلہ رب کی راہ میں دے دیا. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بحر رومہ کا کنواں خریدا، مال لگایا، 100 گھوڑا، 600 اونٹ. غزوہ تبوک میں صرف عثمان بن عفان نے دیا ہے رضی اللہ عنہ، اور کہتے ہیں سونا اتنا دیا کہ آج کے دور میں اس کا وزن 86 کلو بنتا ہے. اور میرے بھائیو، 86 گرام نہیں ملتا، 86 کلو سونا تقریباً حضرت عثمان نے اس دن تبوک کے موقع پر اللہ کے نبی کے ہاتھ میں رکھا. 30,000 کا لشکر تھا، رومیوں کے خلاف کھڑا ہونا تھا. اللہ نے اس مخلص مال کے اندر اور صحابہ کے منہج کے اندر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل کے اندر اتنی برکت رکھی کہ وہ رومی آئے ہی نہیں، اللہ کے نبی نے 20 دن تبوک کے اندر پڑاؤ کیا. تقویٰ تھا نا، انفاق فی سبیل اللہ کی معراج تھی، اللہ کے نبی کا یہ عمل تھا، صحابہ کا یہ عمل اور قربانی تھی کہ اللہ تعالی نے اس میں اتنی برکت عطا فرما دی. آج جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں، ان میں ہمارے اقربا، ہمارے پڑوسی، غریب مسکین لوگ بہت بڑھ چکے ہیں. میں نے اپنی جو اس رمضان کی اسیسمنٹ کی، وہ لوگ جو غربا، مساکین، نمازی، پرہیزگار، یقین کریں کتنے ہی احباب اور خاندانوں کو میں جانتا ہوں کہ وہ آج سے چند سال قبل دینے والے تھے، اس دفعہ وہ ہمیں فون کر کے کہہ رہے ہیں، ہمارے پیچھے نمازیں پڑھنے والے، کہ جی حالات خراب ہیں، صرف آٹا لے دیں، کام نہیں ہوا آٹا لے دیں. ہم نے کسی سے کہا چلو یہ دال بھی لے لو، کہتا ہے نہیں دالیں رہنے دے، ہمیں آٹا لے دیں. ہم آٹے کی روٹی بنا کر کسی بھی چیز سے اندر ٹھونس لیں گے، دال سے بچے کا پیٹ نہیں بھرے گا. یہ حالات ہیں، اور وہ لوگ جن کو اللہ نے مال دیا ہے یہ ان کے لیے آزمائش بھی ہے. لیکن اس میں ایک بات کا دھیان رکھیں، دین والا، نماز والا، روزہ دار،
मुत्तकी उसकी प्रायोरिटी है, तरजीह उसको है तरजीह, क्योंकि वो मुश्किल के अंदर भी फर्मा बरदार है, भूखा रहकर भी रोजा नहीं छोड़ता, प्यासा रहकर भी कपड़े नहीं भी हैं लेकिन उसने नाफरमानी नहीं की। वरना यहां गौलों के गौल, बेनमाज शिर्क करने वाले, बेहया, दीन से दूर का वास्ता नहीं, कारोबार है उनका, ऐसे लोगों को डिस्करेज करें, नहीं देना, बिल्कुल ना दें। और मेरे भाइयों, सदकतुल फितर, फितराना इस बार कम अज कम फितराना 320 रुपए है पर हेड, लेकिन हम में से अक्सरियत जो अच्छा खाते पीते हैं ये उनके लिए नहीं है, ये पता किनके लिए है, जिनकी खुराक में सिर्फ गंदम की रोटी और रूखा सूखा सालन और चटनी है, ये उनका फितराना है। हमारे घरों में तो खजूर, स्वीट डिश, किशमिश, पनीर, ये सारी लवाजमात नहीं चलती। पिज्जा जो बंदा खाता है, 2000 या 3000 का पिज्जा जो मंगवा के खाएगा उसके ऊपर कम से कम 700-800 की तो पनीर लगती है। खजूर जिसके घर में 5 किस्म की पड़ी है, चावल भी पक रहे हैं, खीर हलवे भी चल रहे हैं, ट्राइफल भी चल रहे हैं, तो मेरे भाइयों वो 320 रुपए नहीं देंगे। ये कम अज कम है 2.5 किलो गंदम, फिर इसके बाद जौ का 500 रुपए पर हेड, किशमिश 8000 रुपए पर हेड, खजूर 2 से 3 हजार रुपए पर हेड, और अगर अजवा 2.5 किलो लगाएं तो वो 10000 से ऊपर जाती है। पनीर कम अज कम 800-900 रुपए किलो तो होगी। तो मेरे भाइयों, ये सारी अजनास, इनका अल्लाह के नबी ने फितराना अदा करने का हुक्म दिया है। आप देखें आपका लाइफस्टाइल कैसा है, उस लाइफस्टाइल के मुताबिक आप 500 रुपए पर हेड दे लें, अगर आपके घर के 10 बंदे हैं 1000 रुपए पर हेड दे लें, अपनी खुराक और लिविंग स्टैंडर्ड के मुताबिक। यह कहना मकसूद है, सिर्फ कणक के ऊपर उन्होंने रहना है जो बिल्कुल रोटी सालन सादा जिंदगी बसर करते हैं, जो चावल खाते ही नहीं। यकीन करें, मैं पिछले दिनों एक बंदे से मिला, वो कहता है जी मैंने पता नहीं कितने अरसे के बाद चावल खाए, वो किसी ने अल्लाह की राह में सबका किया, टोटा लेके दिया, वो कहता है साल में पहली बार हमारे बच्चों ने इस टोटे के ऊपर दाल डाल के खाई है। हम कहां फिर रहे हैं? तो मेरे मोहतरम भाइयों और बहनों, फितराना अदा करें, ये अभी वक्त है, ताकि आपके भाई मुसलमान वो लोग अपनी ईद को अच्छे तरीके से गुजार सकें। जिन लोगों की जकात रह गई है वो फिल फौर अल्लाह का ये फर्ज अदा करें, ताकि वो हक पहुंचे जिनका है। दीनदार, नमाजी, रोजादार, मुत्तकी, परहेजगार, अल्लाह से डरने वाला, उसको तरजीह है, उसको तरजीह है। बेदीन, गाने सुनने वाला, बेपर्द, बेरोज, मुशरिक, बिदती, ऐसे लोगों को नहीं देना। हमारे यहां मेरे भाइयों घूम रहे हैं सड़कों के ऊपर, खुदा की कसम इनके घरों के अंदर नाच गाने चलते हैं, इनकी औरतें बाजारों में सारा दिन मांगती हैं। मैंने उन घरानों को देखा, अल्लाह की कसम आंखों में आंसू है, भूखा पड़ा, कहता जी पानी के साथ रोजा रखा, कुछ शर्म है। नहीं मांगते वो लोग, नहीं हाथ फैलाते, नहीं हाथ फैलाते, कभी नहीं फैलाएंगे, मर जाएंगे, नहीं फैलाते। उन लोगों को किसने तलाश करना है? ये क्या हुआ, ये मंगते, ये मेरे भाइयों प्रोफेशनल, इनको देकर आप अपनी जकात, अपने सदके जाया करेंगे और उनके गुनाह को बढ़ाने में ये आ जाता है, क्योंकि उन्होंने तो गुनाह ही करना है, रोजा उन्होंने नहीं रखना, नमाज से उनको कोई गरज नहीं, बाकी उनको कोई लेना देना नहीं। और मेरे भाइयों इनमें अभी तो हमने ये भी सुना है कई ऐसे लोग हैं जो नॉन मुस्लिम हैं, वो भी जनाब चढ़े हुए हैं और लोगों से जकात जकात दे दो जी, हर घर का दरवाजा, हर दुकान पे 2-2, 10-10 रुपए ठीक ठाक दिहाड़ियां लगाते हैं, इनके खेमों में जाके देखो सारी रात फिल्में देखते हैं। जिना आम है, रमजान का इनको कोई पास नहीं है। तो इसलिए एक और चीज, एक बड़ा अहम टॉपिक है, पिछले दिनों एक बंदे ने ना अपने किसी सगे रिश्तेदार को जकात दे दी, अच्छा दे दिला के
फिर मेरे पास आ गया, मनु कहता जी मैं बड़ा परेशान हूँ। मैं क्या, हाँ क्या हुआ? कहता जी मैंने ज़कात तो दे दिया है, मेरा वो भाई था, भाई फौत हो गया, उसकी औलाद है, जवान है, पर बात यह है कि उनमें से ना कोई रोज़ा रखता है, ना कोई नमाज पढ़ता है, जवान लड़के वेले मशटंडे सारा दिन सोए रहते हैं, घर में टीवी वीसीआर जो इनका वो निज़ाम केबल वो सारा दिन वो चलता रहता है। मैं अब परेशान हूँ कि मैंने इनको ज़कात दे दी। मैंने कहा तुमने ज़कात देकर उनको गुनाह के ऊपर और पक्का कर दिया, वो तो याशी में पड़े रहेंगे। रुपया लाख तू दे के आ गया, उन्होंने ना नमाज पढ़नी है ना उनके अंदर कोई तब्दीली आएगी। तूने कितने गरीबों का जो परहेजगार है उनका हक मारा, उसको बात समझाई। कहता जी इस दफा तो गलती होगी। अब मैं फिर मैंने कहा वो कोई लंगड़े लूले हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्मन ये कहा है, फरमाया किसी ऐसे बंदे को जकात मत दो जो सेहतमंद है, तंदुरुस्त और तवाना है, मेहनत कर सकता है, उसको नहीं देनी। हां अगर वो मेहनत कर रहा है, काम कर रहा है, आपको पता है बेचारा सुबह से शाम तक काम करता है, इसके बावजूद उसकी पूरी नहीं पड़ती, फिर दो उसे। कैटेगरीज है इस्लाम के अंदर, हमने अंधे नहीं बनना। तो मेरे मोहतरम भाइयों, ये अल्लाह की राह में खर्च करने वाला अमल हमने नहीं छोड़ना। अपने बच्चों से भी दिलवाया करें, अपनी बेटियों से दिलवाया करें, घर में उनको सदका करने की, रब की राह में खर्च करने की तरगीब दिया करें। यह अमल है, ये कुर्बानी है, ये जज्बा है, ये उम्मत मुस्लिमा से खत्म नहीं होना चाहिए, ये उम्मत मुस्लिमा से खत्म नहीं होना चाहिए। तो मेरे मोहतरम भाइयों, इसके बाद ऐलान है, हो सकता है ये रमजान का आखिरी जुमा हो, क्योंकि 20 तारीख को, 20 अप्रैल को हमारी रुयत हिलाल कमेटी का इजलास है जुमेरात के दिन, और हो सकता है जुमे को ये ईद बन जाए, हो सकता है हफ्ते को बन जाए, तो चांस है, इसलिए ईद का ऐलान अभी कर देते हैं। अगर जुमे को ईद हुई तो आपको पता चल जाए, नमाज ईद उल फित्र सुन्नत के मुताबिक खुले मैदान में अदा करनी चाहिए, इल्ला के बारिश हो, कीचड़ हो, मुमकिन ना हो, तो इंशाल्लाह उसका वक्त हमारा गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल में होगा ठीक 6:30 बजे, तकरीबन 5:45 बजे सूरज निकलता है, उससे 45 मिनट के बाद 6:30 बजे अगर बारिश हुई, या उससे कोई एक दिन पहले इतनी बारिश हुई कि वहां कीचड़ हुआ, तो 6:45 बजे इंशाल्लाह मरकज में ईद होगी। ये नोट कर लें, ईद के अंदर खवातीन और बच्चों को लाना हुक्म है अल्लाह के नबी का, फरमाया जिस औरत के पास चादर नहीं वो भी आए, अपनी बहन से मुस्तार ले, बच्चे भी आए, जो हायजा खवातीन हैं निफास वाली हैं वो भी आए, नमाज ना पढ़े लेकिन मुसलमानों की दुआ में शरीक हो। तो 6:30 बजे इंशाल्लाह नमाज ईद, अगर बारिश है तो 7:45 बजे मरकज, ये सब अहबाब नोट फरमा लें। और आपको पता है हम लोग इंतजार कोई नहीं करते, 1 या 2 मिनट, हमने 6:32-33 के ऊपर जमात खड़ी, 20 मिनट का पैकेज इंशाल्लाह, और हमारा वो मामला सुन्नत के मुताबिक अदा हो जाता है। तो ये सब अब आपको पता होना चाहिए ताकि सुन्नत के मुताबिक हम ईद भी अदा कर सकें, और तकबीरात कहते हुए आए, अल्लाह की किबरियाई बुलंद करते हुए आए, और आपने ताक अदद खजूर खा के घर से निकलना होता है नमाज ईद उल फित्र के लिए, ईद उल अजहा के लिए खाली पेट, तो ताक अदद खजूर लें, अच्छा लिबास पहने, जो है तकबीरात बुलंद करें। यह ईद का दिन बुनियादी तौर पर नाफरमानी का दिन नहीं होता, अपनी मजदूरी अल्लाह से लेने का दिन होता है, तो इसमें अल्लाह का डर और खौफ रखना है। और यह इरादा मेरे सारे भाई और बहने करें कि हम ईद के दिन 5 नमाजें वक्त पर अदा करेंगे, यह है सबसे बड़ी कुर्बानी। खुशी का दिन आया तो क्या है कि हुक्म ही सारे खत्म हो गए। तो फिर आखिर में मेरे भाइयों बहनों, यह ऐलान है कि इंशाल्लाह फितराना और जकात के हवाले से यहां हम बैठे होंगे, आप दें इंशाल्लाह ताला, इसकी अच्छी मैनेजमेंट के तहत हम गरीब और मस्कीन और शुहदा के खानदान इन तक पहुंचाते हैं, पहले भी अभी भी कई लोग बाकी हैं, ताकि उन तक ईद से पहले पहले ये अमानतें पहुंचा दी जाएं, किसी भी शक्ल में, चाहे वो अनाज की शक्ल में हो, चाहे किसी को कपड़े की जरूरत है। अब ऐसे भी लोग मौजूद हैं जिनके पास तन ढांपने के लिए बगैर फटा कपड़ा मौजूद नहीं है, ये भी मसला बन चुका है, यानी कपड़ा है लेकिन फटा हुआ है, पर्दे के लिए अच्छा नहीं है, बुर्का फटा हुआ है। एक खातून का मेरे भाइयों हमने देखा,
कि उसका बुर्का इतना बोसीदा हो चुका है कि वो जहां सिलाई लगाए वहां से वो छिज जाता है, यानी उसके अंदर ताकत ही नहीं है। तो ऐसे भी तो लोग मौजूद हैं। तो इंशाल्लाह ताला सब अहबाब तावन करेंगे जी, और हम इंशाल्लाह ताला कोशिश करेंगे कि ईद से कबल ये अमानतें उन तक पहुंचा दें जिन लोगों का ये हक है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको समझने की अमल करने की तौफीक अता फरमाए। लैलतुल कदर की रातें 21, 23, 25, 27, 29 लैलतुल कदर की रातें हैं, और लैलतुल कदर की पहली निशानी जिस रात लैलतुल कदर होती है वो रात मोतदिल रात होती है, बैलेंस वेदर, बिल्कुल मोतदिल मौसम होता है, ना गर्मी ना सर्दी, पहली निशानी। दूसरी निशानी जिस रात लैलतुल कदर होगी सुबह सूरज तुलू होते हुए सूरज की शुआएं नहीं होती काफी देर तक, वो पीतल के थाल की तरह बिल्कुल बगैर शुआओं के होता है, हल्की मध्यम रोशनी होती है। ये दो निशानियां सही हदीस में शबे कदर की मौजूद हैं, इनको फॉलो करें। बाकी आपका क्याम, आपका सियाम, आपकी दुआएं वो सब जारी रहनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहने वाले और सुनने वालों को अमल की तौफीक अता फरमाए। इंशाल्लाह हम कुनूत नाजला भी करेंगे, दुआएं हैं बिलखसूस फलस्तीनी मजलूमों के लिए जो आज भी हर साल की तरह पिस रहे हैं। 70 मुसलमान मुल्कों की तरफ वो देख रहे हैं, लेकिन गैरत है कि मुसलमान मुल्कों में सिवाय मुजम्मत से आगे कोई बढ़ने को तैयार नहीं। जो लोग इनकी जुबान गुद्दी से निकालते थे उनको पाबंदे सलासल करते हैं, उन पर पाबंदियां लगाते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत मुसलमानों को गैरत अता फरमाए और मुसलमानों को सलाहुद्दीन अय्यूबी या मोहम्मद इब्ने कासिम जैसा कोई नडर बेबाक बंदा अता फरमा दे जो गलबा इस्लाम के लिए वही काफले वही कुर्बानियां दोबारा से जारी कर दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहने वाले और सुनने वालों को अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।